हल्दी दूध की जो रियल ट्रेडिशनल रेसिपी है वो कई घरों से निकल चुकी है। वार्म मिल्क जो बेस है हमारे दूध का, तो जो हल्दी है वो मेन इंग्रेडिएंट है हमारे दूध का, और ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिरी का पाउडर, काली मिर्च, फिर उस काली मिर्च, Yes. फिर उसमें हम थोड़ा सा सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर, Yes. और मैं सूंठ भी बोलती हूँ, ड्राई जिंजर पाउडर। ये तीन चीज़ पड़नी चाहिए, थोड़ी थोड़ी मात्रा में, ज़्यादा नहीं। घी जो बहुत लोग भूल चुके हैं, अगर वो नहीं है तो रेसिपी इनकम्प्लीट।